डॉग रखने के बाद आपके लाइफ में बहुत सारी चेंजेस आती है। जिन्हें कम हियर, जिन्हें कम, कम कम। और डॉग रखने के बाद आपके लाइफ में ऐसे बदलाव आते हैं जैसे कि आपको लगता है कि अब इसके लिए बहुत कुछ हो, समझे। कम कम। डॉग हमेशा आपकी जान छिड़कते हैं। अगर आप भी उतना प्यार करो डॉग से, डॉग भी आपको उतना प्यार करेगा।